बनाने जा रहे हैं चाय का मसाला। धीमी धीमी आंच पे सेकें इसको। गैस वाले मिक्सी के जार में डाल। हमारा मसाला बन के तैयार है। मैं सुनीता भारद्वाज कृष्णा रसोई में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं चाय का मसाला, जिसके लिए हम सामान ले रहे हैं। ये 50 ग्राम सौंठ है, 100 ग्राम सौंफ, 3 से 4 टुकड़े दालचीनी के, 8 डोडे, 40 इलायची, काली मिर्ची 1 टेबल स्पून, लौंग 1 टेबल स्पून और कुछ पत्ते तुलसी के, थोड़ी सी मंजरी, 1 जायफल। इन सबको हम सौंठ को कूट लेंगे। इन सबको थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा 2-3 मिनट के लिए सेक लेंगे। इसको कूट लेंगे। इनको कूट के हल्का हल्का सा सेकेंगे। सौंठ को हमने कूट लिया है। डोडे को छील के इसके बीज निकाल लिए हैं। दालचीनी भी छोटे छोटे टुकड़ों में कूट लिए। जायफल को भी कूट लिया। अब इनको सौंठ को अलग हटा के इन सब मसालों को धीमी आंच में सेकेंगे। धीमी आंच में सेकना। मसालों को धीमी आंच पे सेकेंगे। कढ़ाई हमने गरम कर ली है। बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे सारे मसाले सेक लें। धीमी धीमी आंच पे सेकें इसको। गैस तेज ना करें, तो मसाले जल जाएंगे सारे। इन्हें हल्की हल्की सी सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगे। इनकी थोड़ी नमी निकाल लिए। तब तक इनको पीसना है। मसालों में से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग गई है। अब हम गैस बंद कर देंगे और उनका ठंडा हो जाएगा, तब इनको पीसेंगे। सारे मसाले अच्छे से सीख चुके हैं। अब इनको हम पीसेंगे। सारे मसाले मिक्सी के जार में डाल लिए। अब इनको हम बारीक पीसेंगे। मसालों को हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये देखिए मसाले अच्छे से पीस चुके हैं। ये देखिए हमारा मसाला बनके तैयार है। इसकी खुशबू से सारा घर महक रहा है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर से। आप भी इस मसाले को एक बार बना के जरूर देखें और इसकी चाय बना के पिए। अदरक की चाय, तुलसी की चाय तो सब लोग पीते हैं। एक बार चाय मसाले की चाय बना के देखें, बहुत ही अच्छा लगता है ये। इसको बारिश सर्दी के मौसम में तो बहुत ही फायदेमंद रहता है। सौंठ डोडा गिरने की वजह से इसमें खांसी जुकाम में भी बहुत फायदा करता है। इसको एयर टाइट कंटेनर में भर के रखें ताकि इसकी खुशबू ऐसी की ऐसी बरकरार रहे। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।